एक एनिमल किंगडम है बोलते नहीं, और एक ह्यूमंस है, दोनों में फर्क क्या है? सबसे बड़ा फर्क क्या है? एनिमल्स आर लिविंग ओनली फॉर सर्वाइवल। सुबह से रात तक उनके लिए क्या है, अगर देखा जाए उनकी जिंदगी क्या है? एक बचना है कि कोई मुझे मार ना दे, एक किसी को मारना है खुद जिंदा रहने के लिए। सर्वाइवल बस, और तो कुछ नहीं है। तो अगर हम भी ऐसी जिए डर करके कि कहीं मुझे कोई मार ना दे और कहीं मैं मर ना जाऊं, तो क्या हम भी जानवरों की तरह नहीं जिए? इंसान होने का क्या फायदा? इस ब्रेन का क्या फायदा?